5000 रुपीज में पीसी सुनने में थोड़ा अटपटा सा लगता है ना, लेकिन आज की डेट में 5000 रुपये में भी पीसी बनाना एकदम से पॉसिबल है। अब यहाँ पे आप गेमिंग की एक्सपेक्टेशन तो नहीं रख सकते कि आप अपने पीसी पे बहुत ही अच्छी गेम्स खेल सकते हो, उसके लिए आपको थोड़े और पैसे इन्वेस्ट करने होंगे इसमें। लेकिन 5000 रुपये में अगर आपको एक नॉर्मल स्टडी करने के लिए पीसी चाहिए, मैं वैसी वाली स्टडी की बात नहीं कर रहा हूँ जिसमें बच्चे अपने माँ बाप से ऑनलाइन लेक्चर के लिए 3090 मांग रहे हैं, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ ओरिजिनल स्टडी करने की। तो ये वीडियो आगे तक देखते रहिए, आपके लिए ही ये वीडियो है। यहाँ पे हम कुछ नए पार्ट्स यूज़ करेंगे और कुछ पुराने, यानी कि OLX से बाय किए हुए, क्योंकि 5000 रुपये में आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन भी नहीं रख सकते कि मैं सारे पार्ट्स न्यू लेके आऊँगा। अब एक तरीके से आप न्यू पार्ट्स भी खरीद सकते हो ये सारे, लेकिन आपका फिर थोड़ा बजट 3-4 हज़ार रुपये बढ़ जाएगा। तो बिना किसी देरी के चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा सबसे पहला और सबसे मेन कंपोनेंट जो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं वो है हमारा प्रोसेसर। यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं इंटेल Core 2 Duo। रुको अभी यहीं से भाग मत जाना वीडियो छोड़ के, पहले पूरी वीडियो देख लो एक बार, उसके बाद डिसाइड करना अगर आपको बिल्ड करना है कि नहीं, क्योंकि 5000 में इससे अच्छा तो नहीं मिलने वाला। तो यहाँ पे प्रोसेसर का पूरा नाम है इंटेल Core 2 Duo E8400, जो आपको 450 रुपीज़ के आसपास मिल ही जाएगा। मैंने खुद इसे 450 रुपीज़ के आसपास देखा हुआ है, तो अगर आपको भी मिलता है तो आप खरीद लो। और अमेज़ॉन की भी इसकी प्राइसिंग आपको मैंने दिखा दी, अगर आप अमेज़ॉन से लेना चाहते हो तो वहाँ से भी ले सकते हो, और ये इस प्राइस के हिसाब से तो काफ़ी अच्छी एक डील है। यहाँ पे आप मदरबोर्ड की बात करें, यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं G41 मदरबोर्ड, जो कि आपको 1400 से 1500 के आसपास देखने को मिल जाता है। और ये भी एक काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है, इसे भी आप खरीद सकते हो। इस प्राइस पॉइंट पे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा मदरबोर्ड है। और अब हमारे तीसरे कंपोनेंट की बात करते हैं, वो है हमारी रैम। यहाँ पे हम रैम यूज़ करने वाले हैं DDR3 की 4 GB की किट, जो आपको 1500 रुपये के आसपास देखने को मिल जाएगी। आप चाहिए तो 8 GB की भी यूज़ कर सकते हो अगर आप अपना प्राइस बढ़ाना चाहते हो, या फिर आपको और सस्ते में मिल जाती है 8 GB की किट तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे तो हम इसे यूज़ करने वाले हैं हमारे बिल्ड का बजट देखते हुए। अब पावर सप्लाई की बात करें तो यहाँ पे कोई हाई फाई पावर सप्लाई तो नहीं ले सकते, क्योंकि अगर आप कॉर्सेर ये सब ब्रांड के बारे में सोच रहे हो तो उनके पावर सप्लाई आपके पीसी के बजट से ज़्यादा के मिलते हैं। तो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं हमारा फेमस इंडियन ब्रांड, जो कि चाइना में मैन्युफैक्चरिंग करता है, यानी कि इंटेक्स और आईबॉल। ये दोनों के पावर सप्लाई बहुत सस्ते में मिलते हैं। और भी बहुत सारे कंपनीज हैं जो पावर सप्लाई बनाती हैं, लेकिन ये तो बहुत ही ज़्यादा वाइडली अवेलेबल होगा ऑल ओवर इंडिया में। तो सेकेंड हैंड मार्केट में भी आपको काफ़ी अच्छी तरीके से देखने को मिल जाते हैं, तो अगर आप मिल जाता है तो आप ले सकते हो। ये आपको 250 रुपये से लेके 500 रुपये तक के बीच में देखने को मिल जाता है। और अब बात करें इस बिल्ड में कैबिनेट के बारे में, तो हम कैबिनेट भी यूज़ करेंगे इंडियन ब्रांड का, जो कि चाइना में मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, और वो है हमारे वापस से इंटेक्स और आईबॉल। यहाँ पे आप सर्कल के भी ले सकते हो, एंटर का भी आता है, एक फॉक्सिन करके भी एक कंपनी है जो बनाती है सस्ते में। लेकिन यहाँ पे फिर वही बात आ जाती है, जो आपको सबसे सस्ता मिलता है वो आप खरीद सकते हो। यहाँ पे कैबिनेट्स भी आपको 500 रुपए की सेकेंड हैंड में तो मिल ही जाएंगे। और अगर आप इनके कैबिनेट और पावर सप्लाई का कॉम्बो लेते हो तो आपको 750 रुपये से 1000 रुपये के बीच में मिल जाएंगे। और अब हमारे सबसे लास्ट कंपोनेंट की बात करते हैं, हमारी हार्ड ड्राइव की। यहाँ पे अब आप SSD तो एक्सपेक्ट कर नहीं सकते कि आप इतने से बजट में SSD लगाओगे, तो यहाँ पे हम हार्ड ड्राइव यूज़ करेंगे 160 GB से 200 GB के बीच में, और वो भी आप पे डिपेंड करती है कि आपको कितना मिल जाता है। यहाँ पे अगर आप सेकेंड हैंड बाय करने जाते हो तो आपको 160 से 200 GB के बीच में 1000-1500 के बीच में तो मिल ही जाएंगे हार्ड ड्राइव्स। और अगर आप और सस्ता ढूंढ सकते हो ये सब पार्ट्स को, तो आप और सस्ता खरीद लो। और इसी के साथ हमारी यहाँ पे ये पूरी बिल्ड कंप्लीट होती है, जिसे हमने 4850 रुपीज़ के अंदर कंप्लीट कर दिया है, जो कि ऑलमोस्ट 5000 तक पहुँच जाती है। तो अगर आपका 200-300 रुपये ऊपर भी जाता है तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि उसको मैंने 5000 के अंडर में ही कंप्लीट कर दिया है। अब यहाँ पे हम कुछ ऑल्टरनेटिव्स की भी बात कर लेते हैं कि आप कहाँ से पार्ट्स ढूंढ सकते हो, कहाँ से खरीद सकते हो, और आपको कहाँ पे सबसे सस्ती डील्स देखने को मिल जाती है, और आप कितनी डील हंटिंग कर सकते हो। यहाँ पे सबसे पहला और सबसे अच्छा सोर्स है, आप OLX में अपने आसपास के एरिया से ही कुछ भी प्रोडक्ट बाय करें, जहाँ पे आप सेलर से खुद जाके बात करके खुद प्रोडक्ट देख के अपने सामने लें। और मैं आपको ये बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप OLX से, आप यहाँ पे समझ लो दिल्ली में बैठे हो और आप प्रोडक्ट मंगा रहे हो चेन्नई से, तो ये मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता हूँ, वहाँ पे आपके साथ स्कैम हो सकता है। और यहाँ पे दूसरा एक सोर्स है फेसबुक ग्रुप्स। तो यहाँ पे मैं फेसबुक ग्रुप्स इसलिए रेकमेंड कर रहा हूँ कि वहाँ पे आपको अच्छी डील्स देखने को मिल जाती हैं। वहाँ पे बहुत सारे लोग भी हैं जो अपने पीसी पार्ट्स बेचते रहते हैं, और अगर आपके साथ इस ग्रुप में भी स्कैम हो जाता है तो उसके लिए मैं जिम्मेदार तो हूँ नहीं, सिंपल सी बात। आप खुद देखो, खुद खरीदो, आपको जमता है तो। और तीसरा है यहाँ पे
सबसे अच्छा सोर्स खरीदने का आपकी आसपास की शॉप्स। यहाँ पे बहुत लोग ये चीज़ नोटिस भी नहीं करते, लेकिन आसपास की शॉप्स में भी आपको काफ़ी अच्छी डील हंटिंग हो जाती है। और अगर आप अभी तक ये वीडियो देख रहे हो, आपने खाली बिल्ड देखकर वीडियो छोड़ी नहीं है, तो यहाँ पे मैं आपको एक प्रो टिप भी देना चाहूँगा कि हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा सामान कॉम्बो में खरीदने की कोशिश कीजिए। उसमें आपको काफ़ी अच्छी डिस्काउंट्स भी देखने को मिल जाएंगे और आपका बिल्ड हो सकता है 5000 से और कम में बिल्ड हो जाए। उसके बाद आप इसमें काफ़ी अच्छा खासा एक ग्राफिक कार्ड भी लगा सकते हो अगर आपका बिल्ड और सस्ते में हो जाता है तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अब आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो, इस वीडियो को नहीं अच्छी लगी है तो डिसलाइक कर दो, और कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको क्यों अच्छी नहीं लगी। और शेयर भी कर दो अपने सारे दोस्तों के साथ जिनको पीसी बिल्ड करना है और उनके माँ बाप नहीं मान रहे हैं, तो वो ये पीसी बिल्ड आराम से कर सकते हैं 5000 रुपये में। और सब्सक्राइब कर लो अगर आपको और भी अच्छे पीसी रिलेटेड, एडिटिंग से रिलेटेड, मतलब जो भी मैं डालता हूँ ना, अगर वो देखना है तो सब्सक्राइब कर लो, आगे आती रहेंगी वीडियोस। फिर मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।